भीनमाल शहर के अंबेडकर सर्किल से शिवराज स्टेडियम की ओर जाने वाले क्षतिग्रस्त मार्ग पर गीली मिट्टी होने से रेत में धंसकर पलटा मिक्सर। इसी क्षतिग्रस्त मार्ग पर 7 दिन पूर्व शहरवासियों द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया था, जिसको लेकर जलदाय विभाग एवं पीडब्ल्यूडी विभाग ने आनन फानन में रेत डालकर इसका समतलीकरण कर दिया था, मगर स्थायी रूप से समाधान नहीं करने के चलते आज पुनः एक हादसे का शिकार हो गया। मिक्सर टैलक और रोड पर पलट गया।